हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर एम ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरे ही नाम से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं इस बीमारी पर एक शेर कहना चाहूंगा। हो जाओ तुम सतर्क, मौसम बदल रहा है, वरना ये परेशानी तुम्हें झेलनी पड़ेगी। सर्दी जुकाम खांसी इसमें है आम बात, मौसम की यह हकीकत तुम्हें माननी पड़ेगी। दोस्तों, अगर आपको सर्दी खांसी नजला जुकाम या गले में रेशा गिरता है तो इसके कई कारण हो सकते हैं, कई वजहें हो सकती हैं। पहला एलर्जी, दूसरा सिगरेट स्मोकिंग, तीसरा नाक की झिल्ली में सूजन, चौथा फेफड़े का मर्ज और पांचवा पेट की खराबी। ज्यादातर ये परेशानी उस वक्त होती है जब मौसम चेंज होता है, जिसमें छींकें आती हैं, नाक बंद हो जाती है या नाक बहना शुरू हो जाती है, कफ आता है या गले में खुजली या गले में चुभने जैसा मालूम होता है, गले में सूजन आ जाती है। अगर ये तकलीफ आपको बार बार होती है तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी पावर कम हो गई है, जिसकी वजह से ये परेशानी बार बार हो रही है। इसके लिए आप मेरे बताए हुए नुस्खे या फार्मूले को इस्तेमाल करें और इसका चमत्कार देखें। दोस्तों, इसमें 4 दवाएं शामिल हैं। पहली दवा है दालचीनी, दूसरी दवा है छोटी इलायची, तीसरी दवा है सौंफ और चौथी दवा है शहद। अब मैं आपको इसके बनाने का तरीका बता दे रहा हूं। दोस्तों, आप दालचीनी का 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा लें और उसे छोटे छोटे कई टुकड़े कर लें। 3 छोटी इलायची लें और 1 चम्मच सौंफ लें। पहले इन दवाओं को धोकर और 2 कप पानी में इसे खौला लें। जब 1 कप पानी रह जाए तो इसे उतार कर छान लें और इसमें 1 से 2 चम्मच शहद मिला लें और इसे चाय की तरह पिएं। अगर किसी को डायबिटीज है तो उसमें शहद ना मिलाएं तो बेहतर है। दोस्तों, ये दवा आप 5 दिन सुबह और शाम इस्तेमाल करें और इसका फायदा देखें। इस दवा से आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी और आपकी बीमारी भी ठीक होगी। अगर कोई कसर रह जाती है तो इसको 2-3 दिन और इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और सब्सक्राइब करना न भूलें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।